एक घने जंगल में एक सुंदर हिरन रहता था। वो बहुत तेज दौड़ता था और अपने सींगों पर गर्व करता था। एक दिन वो पानी पीने गया और अपने प्रतिबिंब को देखकर सींगों पर खुश हुआ, लेकिन अपने पतले पैरों को देखकर उदास हो गया। तभी एक शिकारी आया। हिरन दौड़ पड़ा। उसके तेज पैर उसे बचा रहे थे, लेकिन झाड़ियों में उसके सींग फंस गए। बड़ी मुश्किल से वो बच पाया। तब उसने समझा कि जिसे वो तुच्छ समझता था, वही उसकी सबसे बड़ी ताकत थी। तब से उसने कभी किसी चीज को कमजोर नहीं समझा